दरवाजे खोल दो, हवा आने दो, बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस के दावे, कारनामे अनोखे। पीआईए के तैयारे का एसी सिस्टम ही बंद पड़ गया। घुटन से नौमलूद की हालत गैर हो गई। पेरिस से इस्लामाबाद आने वाली फ्लाइट पीके 750 में एसी बंद होने से मुसाफिरों का सांस लेना मुहाल हो गया। घुटन से नौमलूद बेहोश हो गया। मां दुहाइयां देने लगी। मुसाफिरों के मुताबिक उनकी शिकायत पर भी अमले ने कान नहीं धरे। दूसरी जानिब सीईओ पीआईए ने वाक़े का नोटिस लेकर तहकीकात का हुक्म दे दिया है।